दोस्तों, आज हमारे गांव में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है क्योंकि आज अभी टाइम 9 बज रहा है और रात से ही बारिश हो रहा है। तो अब चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। बहुत तेज़ बारिश हो रहा है और पता नहीं आज वीडियो भी नहीं बन पाएगा क्योंकि लाइट नहीं है और लाइट रात में से ही कटा हुआ है और बारिश बहुत तेज़ है, इतना तेज़ है और बादल बहुत गरज रहा है। तो देखिए यहाँ हमारे बरामदा में पूरा गैलरी में यहाँ से पूरा पानी भर चुका है और मकई हमारा सब चीज़ में गिर चुका है क्योंकि रात में पानी बहुत तेज़ हुआ था। देखिए अभी भी पानी बहुत तेज़ है और बहुत तूफान भी हो रहा है, लेकिन यहाँ पे पूरा पानी भर चुका है। और फिर अब क्या करेंगे, तो अब घाम का इंतज़ार करेंगे। घाम उगेगा तो मकई सूखेगा। और देखिए यहाँ पे पूरा इतना बारिश हो रहा है कि निकलने के लिए थोड़ा सा भी जगह नहीं बच रहा है क्योंकि हवा इतना ज़्यादा है कि देखिए पूरा भर देता है पूरा